तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद इस वीडियो का फनी कमेंट पढ़ते हैं। लेट्स गो। खुद से गिरे खुद से उठेंगे, ना किसी का हाथ चाहिए ना किसी का साथ। चल निकल। तो चलिए शुरू करते हैं। पापा की परी, ना पापा का बुलडोजर। 2 लीटर दूध मिलेगा क्या? टुनटुन मासी 10 टन की मासी। बेटी बचाओ ना इंस्टाग्राम पर नचाओ। ये किसका हाथी छूट गया? और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती।